इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था कि हमें नी में क्लिकिंग साउंड आती है, कई बार टक टक की आवाज़ आती है, तो वो क्या नॉर्मल है? अगर तो वो आवाज़ आती है और पेन नहीं होता है तो ये चीज़ नॉर्मल है। पर अगर आपको पटेला यानी कि आपको चपनी से जब भी आप नी को फोल्ड कर रहे हैं या सीधा कर रहे हैं तो आपके पटेला से आवाज़ आ रही है, ऐसे क्लिकिंग साउंड आती है, तो वो आपकी सिर्फ वीकनेस है मसल की। अगर आप वीएमओ मसल को स्ट्रेंथन कर लेंगे, पेटेलोफीमोरल सिंड्रोम पे मैंने एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने वीएमओ की एक्सरसाइज बताई है, वो आप ज़रूर करिए। आपको पता लग जाएगा कि धीरे धीरे करने से आपकी जो क्लिकिंग साउंड है, क्योंकि पटेला की जो ट्रैकिंग होती है, जब हम नी फोल्ड करते हैं खोलते हैं तो एक ट्रैक में पटेला घूमता है। जब वो पटेला ट्रैक में नहीं घूमेगा, इधर उधर जाएगा, तो वो क्लिकिंग साउंड भी करेगा। अगर ये साउंड के साथ आवाज़ के साथ पेन भी हो रहा है, जैसे हमारा मोस्टली ऑस्टियोआर्थराइटिस में होता है या किसी इंजरी में होता है, तो अगर आवाज़ के साथ पेन आ रहा है फिर हमें देखना पड़ेगा एमआरआई करवा के कि उसमें लूज बॉडी